Parkinson's disease is a culmination of three main motor symptoms. Bradykinesia being the first one. Brady meaning slow, kinesis means movement. So slow movement being the first symptom. The second symptom is arrest tremor. Arrest tremor is when a patient's hand or leg shake, but only during times of rest. It means when they're watching TV or when they're just talking to someone, they're not using their limbs. That's when they shake. That's rest tremor. And the third symptom is rigidity or stiffness. The stiffness can be in the small joints, in the hands, in the legs, anywhere. So a culmination of two or more of these symptoms is what makes Parkinson's disease. Young onset Parkinson's disease is when these symptoms manifest before the age of 50 years. मेरे को पार्किंसन है, डायग्नोस हुआ था 1995 में। मेरी उम्र थी करीब 44 साल की। ट्रेमर था। उसके बाद क्या क्या आपको फील होता होगा, थोड़ा सा विस्तार में बताएंगे? उसके बाद एक्चुअली जैसे स्लोनेस एंड पिकुलियर दैट नो इमोशंस, फेस मास्क जैसे होता है, दैट वाज जस्ट फीलिंग एंड पीपल यूज्ड टू टेल मी। यार एक चीज है, जैसे दूसरे को भी पॉइंट आउट कर सकता है कि दिस मैन हैज सम प्रॉब्लम। Apart from these motor symptoms in Parkinson's disease, there are several non-motor symptoms not related to your movement. The first one being sleep issues. Second one being in sleep, patients actually tend to shout about, move their hands and legs. Often their family members, परिवार वालों को लगता है कि भूत आ गया है or something's wrong with them. But this is called REM sleep behavior disorder, which is also a very characteristic finding of Parkinson's disease. Constipation, which is quite common, is also one of the very core features of Parkinson's disease. And a last symptom which is very prevalent but very seldomly talked about is impulse control disorders, which is basically when patients have impulsive buying, impulsive hypersexuality. They have trouble controlling their impulses, controlling their urges, and because of the nature of these urges, they're not talked about that much in the society. I'm Rishikesh Kumar. I'm head of neurology at Institute of Neurosciences, Kolkata. My area of work is Parkinson's disease and movement disorders. I've been trained in Parkinson's disease. I practice in Parkinson's disease for almost 2 decades. कि मैं बताऊँ Parkinson's disease में होता क्या है? हमने मरीज देखा, लक्षण से पता किया कि Parkinson's disease हो सकते हैं इनको, slow हो गया, tremor हो गया, चलने में दिक्कत हो गई. But actually brain के अंदर एक कुछ छोटे-छोटे parts होते हैं, जिसको हम लोग basal ganglia बोलते हैं. वो बेजल का ड्राई होना शुरू होता है, डिजेनरेट होना शुरू होता है, और वहाँ से केमिकल निकलता है नॉर्मली, इसको डोपामिन बोलते हैं, और डोपामिन इज द केमिकल दैट ड्राइव्स यू. उसी कारण हम लोग मूव कर पाते हैं, चल पाते हैं. तो एक बार केमिकल कम हुआ तो चलना फिरना स्लो हो जाएगा, कंपन शुरू हो जाएगा, बॉडी काफ़ी स्टिफ हो जाएगा, शरीर स्टिफ हो जाएगा. ये सारे लक्षण पार्किंसंस के हैं. तो हम लोग पार्किंसन डेज का मतलब ये सारे एरिया ड्राई हो रहे हैं, डोपामिन कम हो रहा है, और सारे लक्षण आ रहे हैं. तो केवल लक्षण देखकर पार्किंसंस नहीं बोलना चाहिए, डॉक्टर के पास जाना चाहिए. उनके पास कुछ तरीका है पता करने का, क्लिनिकल, और कुछ जांचें भी होती है, MRI होता है, एक ब्रेन का डोपामिन स्कैन होता है, उसके थ्रू हम लोग पता करते हैं पार्किंसंस है या नहीं है. एक बार पता चल गया पार्किंसंस है तो ट्रीट करना है, इलाज देना है. सिंपल सी बात है, डोपामिन देना है बाहर से, और डोपामिन हम बाहर से देते हैं, छोटी सी गोली आती है, उससे काफ़ी इम्प्रूवमेंट होता है, उससे काफ़ी सुधार होता है. बट ये सुधार परमानेंट नहीं होता है, ये
दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे होता है, फिर उसको दवाई की जरूरत पड़ती है। तो दवाई चाहिए होता है और दवाई से उनकी लाइफ ठीक चलती है, कई सालों तक ठीक चलती है। एक वक्त ऐसा आता है कि दवाई का असर उतना नहीं रहा और फ्लक्चुएशन होना शुरू हुआ, तो फिर हमें सर्जरी की जरूरत पड़ती है, जो हमने बात किया था। सर्जरी का मतलब कि ब्रेन को खोलना नहीं है, ब्रेन में एक पेसमेकर डालना है, ब्रेन के अंदर तार डाल के पेसमेकर डालना है उसी एरिया में जहाँ से डोपामिन निकल रहा है। तो बिल्कुल सिंपल वे में बोलूँ तो डोपामिन ज़्यादा बना रहे हैं, किसी तरह ज़्यादा बना रहे हैं थ्रू पेसमेकर। मतलब आप इसको DBS करा लीजिए, उसके बाद से एकदम स्टेबल सा हो गया एक तरह से। एक्चुअली इन माय केस द मोर द विल पावर आई गॉट दैट मींस मोर पॉजिटिव हुआ कि व्हेन आई स्टॉप थिंकिंग अबाउट इट। सी इट्स अ डिजीज, यू नो, आई एक्सेप्टेड इट इज अ पार्ट ऑफ द लाइफ, इट इज लाइक दैट। किसी हैंड नहीं हो तो कुछ होता है, किसी बॉडी में कुछ नहीं होगा, हमारे को एक्सेप्ट कर लिया मैंने, यही है हमारा, फिर आई हैव टू लिव विथ इट, दैट वाज द कॉन्सेप्ट। उसमें क्या है कि भाई चलने फिरने के लिए दैट यू मस्ट एक्सरसाइज, दैट पार्ट आई नेवर लेफ्ट, कंटिन्यूअसली मेंटेन इट। 40 से 50 साल की उम्र में जब किसी भी इंसान या औरत को पार्किंसंस डिजीज होता है, तब वो रोज़मर्रा ज़िंदगी की काफ़ी हिस्सों को छूता है, ना कि बस उनका घर, उनके बच्चे, उनके पार्टनर्स, बट ऑल्सो उनका वर्क प्लेस, उनके कलीग्स, उनके बॉसेस जिस तरह से उनको देखते हैं, ये सारे हिस्सों में उनका प्रभाव पड़ता है। स्टिल आई फील अ स्मॉल शॉक व्हेन आई सी द पेशेंट ऑफ यंग ऑनसेट पार्किंसन डिजीज, बिकॉज द डिजीज इज नॉट कमिंग टू मी, द होल लाइफ इज कमिंग टू मी, राइट? व्हेन यू सी द पेशेंट, आई नो दैट दिस पेशेंट पार्किंसन डिजीज एट द एज ऑफ 35, 40, I know that he has to look after family. I know that he has kids to look after. His kids must be in school, having some fee which he has to give. But I also know that his productive capacity, either because of illness or because of social taboo, that is going to decrease. हमारी फैमिली, हमारे एम्प्लॉयर्स, हमारे बॉसेस सोचते हैं कि अगर मेरे हाथ मेरे कंट्रोल में नहीं है, मेरा चलना मेरे कंट्रोल में नहीं है, तो मेरी सोच भी मेरे कंट्रोल में नहीं है। But this is something which significantly affects their livelihood also, because patients tend to lose their jobs. So this is something very extraordinary that Sir has Parkinson and yet he's doing so much for his age. That is the thing. And he used to help at every point. When I first joined, he literally made me sit with him and taught me everything. I was shocked because for his age, he's extremely intelligent and talented. Employer की ओर से कि भाई तुम तो काम नहीं कर पा रहे हो, तुम जॉब छोड़ दो, यू आर नॉट फिट फॉर माई जॉब। उनको ये दिन नहीं देखना चाहिए कि कैसा दिख रहा है, वो ये दिन नहीं देखना कैसा चल रहा है, वो ये दिन कैसा परफॉर्म कर रहा है। अगर वो रीजनेबली परफॉर्म कर रहा है तो डेफिनेटली ही डिजर्व टू बी इन द जॉब। दूसरा ये भी, एज एम्प्लॉयर, दिस डिजीज इज नॉट हिज फॉल्ट, राइट? दिस इज हिज लक इज नॉट दैट गुड। सो एम्प्लॉयर, your job is to do social service. You think of CSR, you think of giving to the society, but why don't you don't see inside and supporting him? कि थोड़ा कम भी काम कर रहा है तो काम चला ले। So as an employer, आपको जरूर देखना चाहिए कि आप जो आपके साथ काम करते हैं, आपके colleague, junior colleague हैं, उनको support करते रहें। Young onset Parkinson's disease is not a death sentence. With the positive outlook, hard work from your physician and yourself, and great support from your family and friends, you can actually ensure a good quality of life for yourself. इस बीमारी से संबंधित जो रूढ़िवादी विचार हैं, अगर हम इन विचारों से आगे बढ़कर उभर आ सकें, then we as a society can be a great part in helping the patient and their family live a good life. We hope these stories have helped you understand young onset Parkinson's disease better. Because destigmatizing the disease is as important as treating the disease.